जी दोस्तों, क्या हाल चाल है साहब भाई। ये आपके दोस्त के लिए शहद उतार रहा हूँ। जो आपका दोस्त है, जो रहते हैं वो DIG के साथ रहते हैं, ठीक है। उनके लिए छली उतार रहा हूँ। ये चेक करें माशाल्लाह कितनी लंबी है और कितनी मजबूत छली है, ठीक है। तो ये जनाब शहद की लंबाई चेक कर लें आप। ये 10 तारीख का साहब भाई, कल भी आपको एक वीडियो सेंड की थी 9 तारीख की। मैंने कहा था साहब की शहद उतार रहा हूँ, लेकिन नहीं, क्योंकि वो छली मेरे मेयार पे नहीं पूरी उतरती थी, इस वजह से।